हाय फ्रेंड्स, दोस्तों इस वीडियो में मैं आप सभी को गर्मी पे चूजे को कैसे रात को रखा जाता है, खास करके ब्रूडिंग पीरियड पे चूजे को कैसे देखभाल किया जाता है वो मैं इस वीडियो पर दिखाने वाला हूँ। तो छोटा सा वीडियो है, कृपया पूरा देख लीजिए, यकीनन आपको कुछ ना कुछ जानकारी तो ज़रूर मिलेगी। तो यहाँ पर जो जितना भी चूजा है सब पहला हफ्ता क्रॉस कर चुका है, यानी आपका 10-12 दिन हो चुका है। ये देखिए ब्रूडिंग अरेंजमेंट, क्योंकि रात को भी यहाँ पर टेम्परेचर 25 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास ही है, तो उतना दिक्कत नहीं है। फिर भी रिस्क नहीं लिया, एक बल्ब वहाँ पर लगा दिया। अगर किसी चूजे को ठंड लगे तो उस बल्ब के नीचे जाएगा, और बाकी सब ठीक ठाक ही है। और पीने का पानी जो है वो अवेलेबल है, क्योंकि जितना ज़्यादा पानी पिएगा उतना ही ग्रोथ तेज़ी से होगा चूजे का। ये तो हम सभी को मालूम है। दोस्तों चूजे का जो मूवमेंट है ज़रा गौर से नोटिस कीजिए, काफ़ी तंदुरुस्त है, काफ़ी स्वस्थ है, मतलब सब कुछ ठीक ठाक ही जा रहा है। और खास करके जितना चूजे लाए थे तकरीबन उतना ही चूजे है। तो अभी देखिए रात को भी एक टाइम खाना देना पड़ता है, नहीं तो चूजा जो है थोड़ा दुबला हो जाएगा। छोटा चूजा है, बड़े बतख को रात को खाना नहीं चाहिए, लेकिन छोटे चूजों को एक टाइम देना पड़ता है। वो आप 8-9 के 20 जब आपका सुविधा हो उस हिसाब से दे दीजिए। यहाँ पर ब्रॉयलर का जो स्टार्टर फीड है उसका इस्तेमाल किया गया चूजे को चारे के तौर पर। ये देखिए चूजा कितना शौक से खा रहा है, और क्योंकि ये जो फीड है ये सूखा है तो अपने मुंह में लेकर तुरंत पानी के लिए भागता है। क्योंकि बतख को गीली खाना पसंद है, लेकिन ये तो आपका स्टार्टर फीड है, इसे तो गीला हम नहीं खिला सकते। तो आप भी चूजे को रात को एक टाइम खाना ज़रूर दें, ताकि चूजे बहुत ही तंदुरुस्त बना रहे। और देखिए नीचे भी इन्होंने रिस्क नहीं लिया। फर्श पर क्या किया कि ये गीला हो जाता है, जिस वजह से गीले से चूजों को बचाने के लिए धान के छिलके का यूज़ किया गया। तो पूरा सूखा धान का छिलके यहाँ पर देखिए यूज़ किया जा रहा है। तो अब देखिएगा ये छिलका यूज़ करने के बाद चूजा कितना मौज मस्ती करता है इसके ऊपर, क्योंकि उससे पहले फर्श थोड़ा गीला था। ये देखिए चूजे यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ, सिर्फ भागम भाग ही कर रहा है। मतलब चूजा पूरा मस्ती में है, कुछ भी दिक्कत नहीं है। तो आप भी गर्मी पे बिल्कुल इसी तरह ही अपने चूजों का देखभाल करें। थैंक यू।